ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاسه بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات واسطے بے شمار انگنت درود و سلام امام الانبیاء سید الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی دے الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ دا بڑا احسان ہے جس مالک نے سانو آج اپنے گھر اندر جمع ہون دی توفیق عطا فرمائی اور اللہ تعالیٰ میرا سنانا تہاڈا سننا اپنی بارگاہ عالیہ اندر قبول و منظور فرمائے اور اللہ تعالیٰ اج دا ساڈا لگیا ہویا اے ٹائم قبول فرما کے اللہ تعالیٰ ساڈے واسطے ذریعہ نجات بنا دے تو جڑی آیت کریمہ میں تہاڈے سامنے پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے اس آیت اندر اس بات دا تذکرہ فرمایا ہے کہ کائنات والے ہو لقد من اللہ علی المؤمنین ترجمے تے غور کرنا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم اللہ فرماندے نے مومناں نوں کہ میں تہاڈے تے احسان فرمایا تہاڈے اندر اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نو مبعوث فرما کے او تہاڈے وچوں ہی نے من انفسہم او تہاڈے وچوں ہی نے یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ او تلاوت کردے نے اللہ دے قرآن نو اور تو پاک کردے نے گناواں کولو اور تو کتاب و حکمت دی تعلیم دیندے نے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تسی میرے نبی پاک دی آمد تو پہلے گمراہیاں وچ ڈبے ہوئے سو ضلالتاں وچ ڈبے ہوئے سو کنہاں نوں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے نے مومناں نوں احسان لفظاں نوں پہلے سمجھ لیا جائے پھر جڑی میں پوری تقریر کراں گا اہدا خلاصہ ہوندا ہے تاکہ بات اچھے طریقے نال سمجھ آ جائے پھر بار بار جدو ایت آؤں نا پھر بندے دے ذہن اندر گل آؤں کہ اصل ترجمہ کی میں سن کی رہا لقد من اللہ علی المؤمنین اللہ فرماندے نے میں مومناں تے احسان کیتا ہے اپنے پیارے پیغمبر نوں بھیج کے کہ تانوں قرآن پاک دیاں ایتاں بھی تلاوت کردے نے تانوں پاک بھی کردے نے تانوں کتاب و حکمت دی تعلیم بھی دیندے نے
ते मेरे नबी दी आमद तो पहले तुसी गुमराहियां अंदर अंधेरियां अंदर डुबे होए सो। वो अंधेरे की सन, किते शिरक दा अंधेरा, किते कुफर दा अंधेरा जनाब, किते अल्लाह नू छड़ के गैरा नू पूजन दा अंधेरा। ऐसे अंधेरे के हर घर ने एक घर जिन्ने जी होंगे उन्हें अपने बुत घड़ के ना अलहदा अलहदा रखे होंगे। बेटी का बुत वखरा, बेटे का वखरा, बाप का वखरा, माँ का वखरा, सारिया के बुत वखरे वखरे। यानी कि सारे अपनी अपनी आप ही घड़ने, आप ही बाजार मुल लैके आने, फिर अपन मनता मुरादा भी उन्हें अगे रखनिया। यानी ये बहुत बड़ा गुमराही का एक सबब सी। और फिर इस तो अगली गुमराही केड़ी सी कि बच्चियां नू जिंदा दफन कर दिता जांदा। फिर निकाह दा टाइम आउंदा, उस मुआशरे अंदर किस तरीके नाल निकाह कीता जांदा, की जलालतां हुंदियां। अगर कोई मेरी माँ भैन बेवा हो जाती, अल्लाह ना करे किसी की बेटी बेवा हो जाए, तो जिहड़ा उहदे नाल सलूक कीता जांदा, ये सारियां गल्लां नबी पाक जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके सानू अपनी हदीसां दे जरिए दसियां, साडे तक पहुंचियां कि पहले गुमराहियां की सन, जलालता की सन, हालात की सन नबी पाक दी आमद तो पहले, कि लोग एक दूजे दे दुश्मन बन चुके सन, जन्नत तो दूर हो चुके सन, जहन्नम दे किनारे ते पहुंच चुके सन। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू ना अल्लाह ने भेज के ते लफ्ज़े एहसान बोलिया। क्यों? वेखो, अल्लाह ने बड़िया दुनिया दिया नेमता दितियां, माल दिता, दौलत दिती, धियां पुत्र दिते, बड़ा कुछ दिता, लेकिन किते भी अल्लाह ने नहीं फरमाया कि मैं मोमिन है ते एहसान किया। अपने जदों नबी नू भेजे है, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मेरा एहसान है, और इस तो बड़ा मेरा कायनात विच अल्लाह फरमाते ने एहसान है ही कोई नहीं। नबी पाक की आमद तो पहले की सी, अल्लाह फरमाते ने वा कुल तुम आला शफा हुफराति मिनन्नार। नबी पाक की आमद तो पहला लोग जहन्नम दे किनारे ते पहुँच चुके सन, लोग जहन्नम अन करीब सी कि जहन्नम विच डिग पैंदे। वा कुल तुम आला शफा हुफराति मिनन्नार फान काजा कुमिन। नबी पाक ने आके तुहानू जहन्नम दे किनारे तो खिच के ते जन्नत दे मेहमान बना दिता है। ते नाल अगली गल की है, भाई भाई दा दुश्मन, कबीला एक दूजे दे दुश्मन बन चुके सन, बरादरियां वाले एक दूजे दे दुश्मन बन चुके सन नबी पाक दी आमद तो पहले। ते नबी पाक आए, अल्लाह फरमांदे ने फा अल्लाह फा बैना कुलूबिकुम फासबाह तुम भी नियमती इखवाना। अल्लाह फरमाते ने नबी पाक दी आमद तो पहले लोग एक दूजे दे दुश्मन सन, जदों मेरे महबूबे पाक आए ते मैं इन्हां ते शान की कीता, इन्हां दे दिलां विच मुहब्बत पा दिती, इन्हां दे दिलां विच मैं रब ने प्यार पा दिता, ये आपस विच एक दूजे दे भाई भाई बन गए। जेड़े एक दूजे दे दुश्मन होया करदे सन, ये एक दूजे दे भरा बन गए। अल्लाह फरमांदे ने सारे काम होए ते मेरे महबूब दी आमद दी वजह तो होए। मेरे नबी तो पहले ते लोग इस कदर अंधेरे अंदर, इस कदर गुमराहियां अंदर डुब चुके सन। आओ सही उल बुखारी पढ़ा, मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दे कोल एक आउण वाला आउंदा ते कलमा पढ़ के मुसलमान हो जांदा है। कहिंदा सोणियो, साडियां जहालतां दी ए इंतहा सी, महबूबा असीं इन्ने कु जहल सां, जलालतां इन्नियां सन तुहाडी आमद तो पहले। महबूबा मेरे मालिक ने मैं किसे दा नौकर होया करदा सां, सोणिया मेरे नौकर मालिक ने मन्नत मंग ली है किसे बुत दे नाम दी, ते महबूबा उन्हें मैनू मक्खण दा पेड़ा दे दिता, ते मैं मक्खण दा पेड़ा चुकिया है ते रखण वास्ते जा रहा वा बुत दे अगे। कि अगे
गल तवज्जो करन वाली मैं किदे अगे रखण वास्ते जा रहा वा बुत दे अगे। उन्हे मन्नत की मंगी है कि मेरा फुलां कम हो जाए ते तेनू मैं जनाब मक्खन खवा देंगा। मक्खन की बड़ी अहमियत जे सानू ते लब्भा नहीं ना, ये बजुर्ग जानते ने जिन्ना खाधे ने मक्खन का ना सुन के ही मूँह विचों पानी आ जाता है। अल्लाह अकबर सियाबी कहिंदा मैं मक्खन का पेड़ा हाथ विच फड़िया है ते मैनू भुख बड़ी लगी हुई है ते मेरा दिल कर दा मैं मक्खन नू खा लवा, मेरा दिल कर दा मैं खा लवा, लेकिन गल की है मैं डरदा खांदा नहीं, मैं डरदा खांदा नहीं। क्यों नहीं खांदा? किते बुजुर्ग मेरी लाती ना तोड़ दे, किते बुजुर्ग मेरे नाल नाराज होके मेरे घर दा नुकसान ही ना कर दे। कहिंदे ना चांदिया होया भुख लग्या होया भी मैं मक्खन दा पेड़ा लैके गया वा ते मैं जाके बुजुर्ग दे इस बुत दे सामने रख दिता है ते आप जनाब वापस मुड़ पिया वा ते जदों कहिंदे ने मैं वापस मुड़िया ते मैं की वे नावा मैं वे नावा एक कुत्ता है, कुत्ता आके मक्खन दे पेड़े नू खान लग पैंदा है। कहिंदे ने मेरे दिल विच ख्याल आया ओ यार जेड़ा अपने वास्ते मक्खन दा पेड़ा नहीं बचा सकदा तेरियां केड़ियां मुश्किलां दूर कर देगा, जेड़ा अपने वास्ते मक्खन दा पेड़ा नहीं बचा सकदा ओ तेरियां केड़ियां मुश्किलां आसान कर सकदा। मुश्किलां आसान अल्लाह पाक कर देने। ऐ गुमराहियां सन नबी पाक दी आमद तो पहला लोग ऐस किस्म दियां जहालतां विच डुबे हुए सन। अल्लाह फरमांदे ने लकद मन अल्लाह अलल मुमिनीन, ओए मोमनो मैं तुहाडे उत्ते एहसान कर दित्ता अपने सोने नबी नू भेज के। अज ते कोई भी इंज मक्खन दे पेड़े लजा के किसे दे सामने रखदा नहीं रखदा, क्योंकि नबी पाक आ ये गुमराहियां सन। अल्लाह फरमांदे ने वा इन कानू मिन कबलो लफी जलालिम मुबीन, ओ चढ़िया गारे हेरा थी अबर सोना। मैं तर्जमानी करन लगा ऐदा तर्जमा जे गल सुनो, चढ़िया गारे हेरा थी अबर सोना घटा रहमत वालियां आया ने बूंदा बरसियां जमीन नू भाग लग गए ते दीनी बूटियां रब उगा याने ते खिड़िया आन मुहम्मदी बाग सोना। मुल्तानियों खिड़िया आन मुहम्मदी बाग सोना ते लगरा निकलियां दून सुआयां ने ते आया बन के पेश इमाम पैगंबरांदा सफा ते सफा मलैकां दियां मेरे आका पिछे आईयां ने। अल्लाह फरमांदे ने लकद मन अल्लाह अलल मुमिनीन, ओए मोमिनो मैं तुहाडे ते शान कर दिता। आओ मैं थोड़े जे ना एक तसार दे नाल दसदा जावां ते शिरक दी गल दसीए ते एक ना हजरत अबू तलहा इन्हां दा नाम है अबू तलहा हजे मुसलमान नहीं होए उम्मे सुलैम नूं पैगाम दे दिता है उम्मे सुलैम मैं तेरे नाल शादी करना चाहना मैं तेरे नाल निकाह करना चाहना मेरे महबूबे पाक जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद तो बाद वेख्या जे गुमराहियां मुक्कियां किवें ने जहालतां दूर होईयां किवें ने। उम्मे सुलैम ने मेरे महबूबे पाक दा कलमा पढ़ लिया है इन्हां दियां गुमराहियां दूर हो चुकियां ने ते अबू तलहा ना
बड़े पैसे वाला, बड़ा मालदार शख्स है, बड़ा मालदार शख्स है, ते इन्हें उम्मे सुलैम नू पैगाम दे दिता निकाह वास्ते, ते उम्मे सुलैम मेरे महबूबे पाक दिया मुरीद बन चुकिया ने, ते उम्मे सुलैम फरमादिया ने अबू तलहा किथे तू बुतां दा पुजारी, ते किथे मैं एक रब नू मनन वाली, तेरा मेरा जोड़ बनदा ही नहीं। असी ते अपनिया बेटिया दे अपनिया बहना दे निकाह करन लगे, मुंडे दियां नौकरियां वेंदे हो मुल्तानियों, वेंदे हो मुंडा पैसे किन्ने को कमा के लैके आउंदा, मेरी धी नू खुश रखेगा कि नहीं, साडी बेटी नू खुश रख सकदा कि नहीं। ओ यार रिश्ते नाते करन लगियां, जिथे दीनदारी वेखिया कर, जिथे तनखावां देन वेखना वेखिया कर, मुंडा नमाजी है भी कि नहीं वेखिया कर, मुंडा रब कोलो डरन वाला है भी कि नहीं। उम्मे सुलैम फरमांदियां ने, अबू तला तेरा मेरा जोड़ ता नहीं बनदा, तू बुतां नू पूजण वाला ते मैं रब नू पूजण वाली, हुण एक शर्त तेरा मेरा निकाह हो सकदा है, तू बुतां नू छड़ के एक रब दे सामने सजदा करन वाला बन जाए, ते तेरा मेरा निकाह ता हो सकदा है। मुल्तानियो अल्लाह दा वास्ता जे हाथ जोड़ां ते अर्ज करदे आं, कदी भी अपनी बेटी दा निकाह उस दावे के ना करी, कभी भी अपनी धी का निकाह किसी की तनखा वे के ना करी, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता किसी की कोठी वे के ना करी। अल्लाह दा वास्ता ही जदों भी करी ते रब दे दीन नू वेख के करी। मेरे महबूबे पाक ने अम्मा जी फातिमा का रिश्ता किया है, मेरे आका फरमंद ने बेटी अली कोल है कुछ नहीं, लेकिन अली दीनदार है, अली अली दीनदार है, तू उस नबी दा कलमा पढ़िया जेड़ा दीनदार बंदे वेख के निकाह करदा है। उम्मे सुलैम ने इनिया गल्लां कहियां ने, ते अबू तला फरमांदे ने मैनू इनिया औरतां दे रिश्ते आया करदे, मक्के दे अमीर तरीन इंसान ने, लेकिन उम्मे सुलैम ने मैनू इनकार कर दिता है, हालांकि मैं जिन्हों भी निकाह का पैगाम दियाँ मेरे नाल निकाह करन वास्ते तैयार हो जांदियां ने। फरमांदे ने मैनू इस गल ने रात सौन नहीं दिता, रात मैनू सौन नहीं दिता, मैनू नींदर नहीं आउंदियां। ते नाल उम्मे सुलैम फरमांदियां ने, अबू तला जे नबी पाक दा गुलाम बन जाए ते हक मैर भी नहीं लवांगी, जेड़ा तू कलमा पढ़ेगा ला इलाहा इल्लल्लाह उस कलमे नू हक मैर बना लवांगी। उम्मे सलमा फरमांदियां ने, उम्मे सुलैम फरमांदियां ने उस कलमे नू हक मैर बना लवांगियां। ते अबू तला नू इस गल ने सोचन ते मजबूर कर दिता है, मेरे नबी दे गुलाम बन जांदे ने ते निकाह वास्ते मेरे महबूबे पाक दे कोल आए, ते मेरे आका फरमांदे ने उम्मे सुलैम हक मैर की बनना है। ते उम्मे सुलैम फरमांदियां ने, सोहणिया मैं वादा कर चुकी हाँ अबू तलहा दे नाल, तेरा हक मेरे आ जेड़ा तू कलमा पढ़ ले आई। अल्लाह अल्लाह, ऐ वेखिया जे, ऐ वेखिया जे जहालतों तो बाद की है, जदों नबी पाक की आमद तो पहले की है ते बाद विच की है। अल्लाह फरमांदे ने लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बाशा फीहिम रसूलम मिनहुम मिन अनफुसिहिम यतलु अलैहिम आयाती वायु ज़कीहिम वायु अलिमुहुमुल किताब वल हिकमता वाइन कानू मिन कबलु लफी ज़लालिम मुबीन। ते गल तवज्जो करन वाली जे, अलबदाया वंदहाया विच लिखी है, इमाम इब्ने कसीर ने तफसीर अंदर लिखी है, एक बंदे दा एक दोस्त मुसलमान हो गया, एक दोस्त मुसलमान हो गया। बुतां दियां पूजा मैं अर्ज कर चुकिया वा, बुत इस कदर अरूज अंदर सन, घर अंदर ते बुत रखे ही रखे ने, बैतुल्ला अंदर भी 360 बुत नसब कर दिते ने।
इनिया गुमराइया इनिया जहालत। फरमाते ने अपने दोस्त को मैं कहा है यह जरा घर रखे आई जिन्नी इबादत करना है नफे का भी मालिक नहीं तो नुकसान का भी मालिक नहीं। कहिंदे मैं समझ ना आई समझ ना आई। क्या अच्छा जे तेनू समझ नहीं ना आती फिर मैं तेनों एक होर तरीके समझा। ये रात इन्हों दे गर गया जेड़ा बुत का पुजारी है सुता होया इन्हें ये बुत न चुकिया ये जिन्हों रब कहें चुकिया तो जनाब ले जाके बार सड़ दिता रूड़ी ते सड़ दिता। ये उठिया सुबह इबादत करने वास्ते ते रब साहब उनी नजर आए नहीं आए। सुबह जनाब मुंह लकाया ते गलियां दे विच लभदा फिरदा गलियां विच लभदा फिरदा कि मेरा इला किधर गया है। कहिंदा मैं फिरदियां टुरदियां ना एक जगह ते वेखिया जनाब लत्तां उत्तां ते सिर थले पै होए ने। मैं क्या बुजुर्गो की बनिया आ गए हो ते चुकिया घर साफ करके फिर ले जाके वेख्या तौहीद परस्त जड़े तौहीद परस्त ने अल्लाह दे फज़ल नाल उन्हां दे चेहरे खिलखिला रहे ने रब की तौहीद सुन के। मैनू चेहरे पै दसदे ने रब की तौहीद नाल किन्ना प्यार करन वाले हो। कहिंदे ने मैं रखिया ते जाके मैं कहा अज ना जाई अज ख्याल रखी ते दूजी रात फिर होई है फिर चुकिया ते फिर सड़ दिता। कहिंदे ने जदों तीजी रात आई मैं गल विच तलवार पा दीती मैं आख्या हुण जिहड़ा आए जिहड़ा हुण लैण आए जिहड़ा तैनूं हुण चुकण वास्ते आए तलवार मार के सर तन तो जुदा कर दई मैं जाना ते आउन वाला जाने ते जदों जनाब ये बेचारा की कर सकता है। नफिया दा मालिक कौन नुकसान दा मालिक कौन मेरा अल्लाह। ते इन्हें फिर चुकिया तलवार समेत जनाब जाके किसे गंदी नाली विच सड़ दिता है। इन्हें जनाब तलाश करना शुरू कर दिता है तो जनाब मक्का पाक दे बाजारां विच फिरदा है ते वेंदिया की है एक नाली दे विच पिया है ते तलवार भी गर्दन दे लटकी हुई है। कहिंदे ने मैनू समझ आ गई जेड़ा अपनियां हिफाजतां नहीं कर सकदा तेनू की दे सकदा है। जेड़ा अपनियां हिफाजतां करन ते कादर नहीं वो तेनू की कर जेड़ा तलवार नाल भी अपने आप नू नहीं बचा सकिया वो जिदे ते खुद मुश्किलां आवन ओ नहीं जे मुश्किल कुशा हुंदा ओ जेड़ा हाजत मंद मुल्तानियो ओ जिदे ते मुश्किलां खुद आवन ओ नहीं जे मुश्किल कुशा हुंदा जेड़ा हाजत मंद खुद होवे ओ नहीं जे हाजो तरवा हुंदा। ए गुमराइयां सन मेरे महबूबे पाक दी आमद तो पहले अल्लाह फरमांदे ने वा इन कानू मिन कबल लफी जलाल मुबीन। नबी पाक दी आमद तो पहले ए जलालता मेरे महबूब दी आमद तो पहले ए गुमराइयां सन। मेरे महबूब ने आके शिरक विचों ते कुफर विचों कढ़िया ते अगली गल सुनने वाली है। ये भी नहीं सन मनदे के मरण तो बाद असी अल्लाह दे हाँ उठाए जावांगे साडे कोलो सवालो जवाब भी कीता जाएगा। ते मेरे महबूबे पाक बैठे ने एक आउण वाला आउंदा है अल्लाह दा कुरान अल्लाह फरमांदे ने वज़ारा बालाना माशालन वज़ारा बालाना माशालन व नाशिया कल कहू काला मैयो जिल इजाम वाही अरमी इंज करके ना एक बुसीदा हड्डी लैके आया है मेरे महबूब दे सामने आके इंज पोर दिती है। कहिंदा इन्ना बुसीदा हड्डियां नू दोबारा भला कौन जिंदा कर लेगा भला कौन है जिहड़ा इन्हां नू उठा लवेगा। अल्लाह फरमांदे ने सोहणिया कुरान पाक पढ़ के दसो ना कुल यो जी हल्लजी कुल आ कुरान दा तर्जमा अल्लाह दी कसम पढ़िया करो ते सीने ठंडे होंदे जाल तुहानू ठंडा पैंदियां जाल कुल यो जी हल्लजी अल शाह अवल अमर
कुदरतिल वाहुआ बिकुल खलकिल अली। और जेड़ा अल्लाह पहली बार जो तुहाडा नामो निशान ही नहीं सी, जिस मालिक ने पहली बार बना दिता तो दोबारा तो मसला ही कोई नहीं। अल्लाह कहते अल्लाह दा कुरान दा मुकाम दूसरा, अल्लाह फरमान ने हो अल्लाजी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफा यशा। अल्लाह जिमें चंद है जिस तरह चंद है तुहानू तुहाड़ियां मावां दे रहम विच उंजी बना देंदा है। मां दे पेट विच है ते गोपा नेरा, ते मेरे रब ने अरबा इंसान बना दिते ने, एक दूजे नाल शकलां मिलदियां ही नहीं, शकलां मिलदियां ही नहीं। किसे नू गोरा बना दिता है, किसे नू काला बना दिता है, किसे नू सांवला बना दिता है, है गोपनेरा ते रंग वखरो वखरे। जेड़ा गोपनेरे विच रंग वखरो वखरे बनाए ओनू आंदे ने मुश्किल कुशा। अल्लाह फरमांदे ने मेरे महबूब की आमद तो पहले लोग अपने रब नू ही भुल चुके सन, अपनी तखलीक तो बेगाने हो चुके सन। यानी कि जिवें अज असी कहने मौलवी साहब नाराज ना हो जे मुल्तान वाले हो मेरे नाल, मौलवी साहब दुनिया की जिंदगी ते मौज कर लेंदे हो, मर के वेखी जाएगी मर के, कहिंदे ने लोग के नहीं। मैनूं लगदा गल उत्तों ते नहीं लंघ गई, समझ आई। मौलवी साहब मर के वेखी जाएगी, मौलवी साहब आ जग मिठा ते अगला किस डिठा। यार अल्लाह दा वास्ता जे नबी पाक दी आमद तो पहले भी लोग कह आ जग मिठा ते अगला किन्ने वेखिया, ते असी नबी पाक दा कलमा पढ़ के भी कहिए कि कोई गल नहीं अगे जाओगे ते वेखी जाएगी। की वेखेगा यार, और की वेख लेंगा यार, तेरी मेरी औकात की है। एक सादा बुलबुला है दोबारा आवे ना आए, और की वेख लेंगा तेनू तो इन्ना क वेखण जोगे, तेरा साह निकल गया ते तू घर रह सकदा नहीं। की वेखेगा की वेख लेंगा, अल्लाह दा वास्ता ही नहीं। नहीं अल्लाह अकबर कबीरा, रब दी तौहीद नू मन्या कर, रब दे कुरान नू पढ़िया कर, ते मेरे महबूबे पाक दी आमद तो पहले गुमराहियां केड़ियां ने। आओ मैं अर्ज करना चाहना, पहले मैं कुरान दी आयत दोबारा पढ़ा, मेरा दिल करदा है। अल्लाह फरमांदे ने लकद मन अल्लाहु अलल मुमिनीन। मुल्तान वालों याद रहेगी कि नहीं रह गई? अल्लाह के फजल नाल इंशाल्लाह ये याद रखने वाली गल्ला ने, याद रखने वाली बड़े कम आउणगियां। कोई पूछे ना की सुन के आए हो, जड़ियां मैं गल्ला अल्लाह के फजल नाल ते शिरक दियां किस्मां दसियां ने, लेकिन मैं जड़ियां अग्गे गल्ला दसण वाला अल्लाह की कसम है तेरे कलेजे नू हाथ पै जाए, अगर बाप सोचे तो कलेजा फट जाए। ऐसिया दर्दनाक गल्ला ने, ऐसिया दर्दनाक कहानियां ने मेरे महबूबे पाक की आमद तो पहले। मैं कुरान पढ़ा ते समझावा, मन जाई के अल्लाह ने एहसान कर दिता। लकद मन अल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बाशा फीहिम रसूलम मिन अनफुसिहिम यतलु अलैहिम आयाती वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता वइन कानू इन कानू मिन कबलु लफी जलाल मुबीन। मैं नबी पाक दी आमद तो पहले एक एडी वड्डी तुहानू गुमराही दसन लगा वा। जेड़े बाप बैठे ने अपनिया बेटिया का तसवर दिल विच रख के, अपनिया बेटिया के दुख दिल विच रख के सोचे आज एक आने वाला मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आया मुसनद अहमद दी रवायत और सही हदीस है लोहे दे लठ वर्गी हदीस है। आके कह लगा सोनियो हाथ अगे करो मैं तुहाडे नाल बैत करना चाहना वां। ते मेरे महबूबे पाक नूं कहिंदा सोनिया मैं कलमा पढ़ना चाहना। ते मेरे महबूबे पाक ने अपना हाथ अगे वधा दिता है, हाथ अगे कीता है ते इस बंदे ने अपना हाथ पिछे कर लिया है ते नाल रोई जांदा है चीखा मारी जांदा है। कहिंदा सोनियो मैनू ए दसो जेड़े मेरे पिछले गुनाह ने अल्लाह माफ कर देगा के नहीं माफ कर देगा। मेरे आका फरमांदे ने सोनिया कलमा पढ़वा लिया। जदों बंदा इस्लाम विच दाखल हो जांदा है अल्लाह पिछले गुनाह माफ कर देंदा है ते नाल रोई जांदा है। कहिंदा सुना छोटा नहीं सोनियो जुर्म इन्ना छोटा नहीं महबूबा जुर्म बड़ा वड्डा है। कहिंदा सोनियो जहालत इन्नी असन। कहिंदा सोनियो गुमराइयां इन्नी असन। कहिंदा अल्लाह दे महबूब जी अल्लाह ने मैनू बेटियां वाली नेमत दिती, अल्लाह ने मैनू बेटियां अता फरमा दितियां। किन्नियां कु बेटियां? एक दो चार पांच नहीं, अल्लाह ने मैनू यके बाद दीगरे नौ बेटियां दा बाप बना दिता। लेकिन सोनिया मैं एक एक नू करके जिंदा दरगोर करदा गया वा। सोनियो मैं अपनिया नौ दिया नौ बेटियां मैं जिंदा दफना दिता। महबूबा मैनू जरा जिन्ना तरस नहीं आया। मेरे महबूबे पाक ने गल सुनी है ते मेरे आका भी रोई जांदे ने, मेरे नबी दे सहाबा बैठे ने नबी दे यार भी रोई जांदे ने। कहिंदा सोनिया मैनू जरा जिन्ना तरस नहीं आया। मैं अपनिया नौ दिया नौ मासूम बचिया महबूबा मैं नौ दिया नौ नू कतल कर दिता है। मेरे महबूब फरमाते रे यार गल फिर सुना ना। ये फिर सुना मेरे आका रोई जाने हिचकियां बज गई मेरे महबूबे पाक दिया। मुल्तानियो रोन क्यों ना, वामा अरशल्ला का इल्ला रहमत लिल आलमीन। मेरे आका फरमांदे ने यारा इस्लाम विच आउण तो पहला अपनिया नौ बेटियां ही दफना दित्तियां ही। कहिंदा सोनिया दिल इस कदर पत्थर दा हो चुकिया सी महबूबा समझ ही नहीं आई। सोनिया मैं दफना चुकिया वा, अल्लाह अकबर कबीरा। ओ बच्चियां रोंदियां ते कुरलांदियां नू गड़ियां विच पूरिया जांदा सी। ओ ना बेबस ते मजलूमां लई सोना रहमत दा पैगाम आया। कायनात दा सोना इमाम आया। वदे हौसले कुल कमजोर आंदे टुट जोर गए शाह जोर आंदे। सोना दुखियां नू गल लान आया। कायनात नात दा बन के इमाम आया। ते लोकी पूज दे शान पै कबरानू नबी पाक दी आमद तो पहले लोकी पूज दे शान पै कबरानू। कई कबरानू कई हजरानू ओना दर दर दया पुजारियानू। एक दर ते सोना झुकान आया। ओ ते जमाना जहली अशी मुल्तानियो आज फर्क वेखे आजे। ओ इन कानू मिन कबलो लफी जलाल मुबीर। ओदो बाप बेटी नू जिंदा दफना देंदा जी। आज बेटी नू दोखा जाए, आज बेटी बीमार हो जाए, आज बेटी नू परेशानी हो जाए ते बाप नू नींदरा ही नहीं आउंदियां। आज कईयां बाबियां दियां कमरां झुक गईयां ने। मौलवी जी अल्लाह दे दित्ती अल्लाह दा दित्ता होया सब कुछ अल्लाह दियां खैरां ने। अल्लाह ने माल भी दित्ता है, अल्लाह ने दौलतां भी दित्तियां ने,
कोई दुनियादारी की कमी नहीं। मौलवी जी मेरा लक झुकिया वेंदे हो जी जी बाबा जी की गल कहिंदा मैनू बेटी दे सदमिया ने चुका दिता है। अज ते मैं बाप नू बेटी की खातर रोंदा वेख्या है। अज ते मैं बापा दियां कंडा जनाब चुकिया हुई बेटिया की वजह तो वेखिया ने। अज मुआशरा किस कदर बदल चुकिया है। अपनी बेटी दी खुशी दी खातर मैं ऐसे बाप भी वेखे ने। अगर कोई बेटी नू तंग कर दे ते बुढ़ा बाप अपने दिमाग दे सामने जनाब हाथ जोड़न वास्ते मजबूर भी हो जांदा है। ए ओही बाप है जेड़ा कदी नक ते मक्खी नहीं सी बैन देंदा। ए ओही बाप है जेड़ा किसे दी गल सुननी गवारा नहीं सी करदा। अज अपनी बेटी दी खुशी वास्ते अपने जवाई अगे हाथ भी जोड़ देंदा। कहिंदा अल्लाह दा वास्ता ही जे कहने कर लवांगे तेरे सारे मुतालबे मन लवांगा। लेकिन खुदा दा ना ही मेरी बेटी नू दुख ना दे आ कर। मेरी बेटी दुखी हो जाए ते मेरा दिल दुखी हो जांदा है। फिर मन गए अल्लाह असी मन गए अल्लाह कद मन अल्लाह अलल मोमिनीन। अल्लाह असी मन गए तेरा वाकया ये शान मन गए अल्लाह वाकई तेरा एहसान है। अल्लाह तुसी सानू पैसे दिते ने शान इज्जत लाया। अल्लाह फरमांदे ने मेरे महबूबे पाक वाली नेमत ये नी बड़ी है के मोमनो मैं तुहाडे ते एहसान कर दिता है। बेटी नू बाप दी तमीज नहीं सी ते बाप नू बेटी दियां तमीज़ां नहीं सी। आओ मैं गल जरा अगे चलाना चाहना हूँ। हाजी साहब दे घर चौधरी साहब दे घर अल्लाह ने बेटी दिती है। अल्लाह ने बेटी दा बाप बना दिता है। अल्लाह जिन्ने बेटियां दे बाप बैठे ने किसे नू बेटी दा दुख ना वखाई। अल्लाह जिन्ने भैणां दे भरा बैठे ने अल्लाह किसे भाई नू भैन की वजह तो दुख ना दे। अल्लाह किसे दी भैन दुखी ना होए या अल्लाह किसे दियां बेटियां दुखी ना हो। अल्लाह अकबर कबीरा। आओ जड़ियां मैं गल्लां समझाना चाहना टाइम भी थोड़ा है ते मैं गल भी तसार नाल समझानी है। हुण चौधरी साहब दे घर बेटी पैदा हुई है। अज बेटी पैदा होए ते खुशियां करदे हो कि नहीं करदे हो? इंज लगदा जिवें नहीं करदे। बेटी पैदा होए ते खुशी हुंदी है क्योंकि अल्लाह दी रहमत है। बोलिया करो यार बेटी वास्ते सीना फराख रखिया करो। मेरे आका फरमांदे ने मन वाला जारी अतीर। अल्लाह ने जिन्हों दो बेटियां दितियां इन्हां नू पालिया संभालिया इन्हां दी परवरिश चंगी कीती। मेरे आका फरमांदे ने कियामत वाले दिन जन्नत विच मेरे इंज करीब होएगा जिवें हाथ दियां दो उंगलां करीब ने। अल्लाह अकबर। आओ तवज्जो करे अजे हुण बेटी जनाब जवान होई है निकाह दे काबिल होई है ते किड्डा मुआशरा कैसियां गुमराइयां जलालतां कैसियां। हुण ते बेटी जवान होए ना ते बड़ी इज्जत नाल इहतराम नाल लोग रिश्ता लै के आउंदे ने। चौरी साहब हाजी साहब राणा साहब मैं अपने बेटे दा निकाह करना चाहना तुहाडी बेटी नाल। इंज बड़े इहतराम नाल बड़े अदब नाल। लेकिन उदो जलालता की सन जिस बाप की बेटी जवान हो जाती ए जनाब दरवाजे ते झंडा गड़ दिता जाता कि चौधरी साहब की बेटी जवान हो गई है ते नौजवान आते आ के सभी बेटी दे नाल जिना करया कर दे। एक जो चार दस बंदे आंदे बारी बारी आंदे का जाया कल इस तरह यानी कि आके बदकारी ते बेहयाई कर दे। अल्लाह अकबर कबीरा। ते जदों उस बच्ची नू हमल ठहर जांदा ते जदों बच्ची या बच्चा पैदा हुंदा ते फिर जनाबे ना दसा नू बुलाया जांदा कि आओ ना शकल रला के वेखिए किदे नाल रल दी है। ते जिदे नाल दी शकल मुशाबे हो जांदी इहदे नाल ही बेटी नू तोड़ दिता जांदा। हुण मुल्तान दे चौधरी हो ओ मुल्तान दे रईस अल्लाह तुहानू होर रईस बना देवे। मैनू दसो अगर अज ही ओह रवाज हुंदा ते जदों चौधरी साहब दी बेटी जवान हुंदी ते किहड़ियां गैरतां बचदियां किहड़ियां इज्जतां बचदियां। इंज महल्ले दे नौजवान हुंदे इंज ज़िना करिया करदे। अल्लाह मेरी तौबा वा इनका नू मिल कबलू लफी जलाल मुबीन।
ए मेरे नबी दी आमद तो पहले ए गुमराहियां सन। फिर जनाब कीता जांदा बेटी नू एदे नाल तोर दिता जांदा। अज इंज हुंदा ते ना मौलवी दी इज्जत हुंदी ते ना चौधरी दी हुंदी। क्यों जी साहब? अल्लाह अकबर। किदी इज्जत बचदी, किदा एहतराम बचदा? मेरे नबी आए ने ते अल्लाह ने इज्जत दे दितियां ने। अगर अज इज्जत महफूज जे मुल्तानियो, अज इज्जत महफूज ने ते मेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी वजह तो मेरे महबूबे पाक आए ने। अज लोकां दियां बेटियां दियां इज्जतां भी महफूज ने, इस चौधरी साहब दियां भी मुआशरे विच इज्जतां ने, ते मेरे नबी पाक दी आमद दी वजह तो। अगली गल सुनिया जे, अगर कोई बेचारी बेवा हो जांदी, अगर कोई बेचारी बेवा हो जांदी ते जनाब इन्हां ने चंडियां ला दित्तियां जांदियां, ते जनाब जी दा दिल करदा बदकारी करदा। इन्हां नूं डंडियां बोलिया, जरा लफ्ज़ मैं मिंबर ते नहीं बोलिया जा सकदा, मेरी जुबान विचों निकल गया, इन्हां नूं बेवा कहा जांदा। लेकिन मुख्तलिफ लोग आउंदे आके जनाकारियां करदे, तौबा नाउज़ बिल्ला, इंज दे हालात बन चुके सन। मेरे महबूबे पाक की आमद तो पहला अल्लाहु अकबर कबीरा, यानी किसी की इज्जत महफूज नहीं, किसी की आबरू। गल समझ आई? इज्जत मिलियां ते इस्लाम दे आउण तो बाद मिलियां। मैं नहीं जे कहिंदा, अल्लाह दा कुरान कहिंदा, मैं नहीं कहिंदा, कौन कहिंदा? अल्लाह दा कुरान कहिंदा। अज साडी इज्जत है ते नबी पाक दी आमद दी वजह तो इज्जत है। अज साडे एहतराम ने ते नबी पाक दी आमद दी वजह तो एहतराम ने। लेकिन यार गल सुनो तवज्जो नाल, मेरे महबूबे पाक दी आमद तो बाद भी अगर साडे सारे काम जहालत वाले होण, फिर सानू अपनियां अदावां ते गौर करना चाहिए। अज भी तुहाडे मुल्क पाकिस्तान अंदर ऐसियां जहालतां ने, फेसबुक ते जिहड़े मीडिया नाल टच रहण वाले दोस्त ने जानते ने। अज भी एक बिल पास किया गया है, वह किहड़े नां तों? बेहयाई दे नां तों। किहड़े? मैं तो बेहयाई कहांगा, है जो बेहयाई। ये जी फलाने दे हकूक दा बिल, इंग्लिश लफज दसदे ने जिहड़ा सानूं पढ़ना ही ना आए। लोग पंजाबी, लोग उर्दू दसना, इंग्लिश लोगों को पता ही नहीं लगे कीता की। अल्लाह अकबर। अल्लाह साढ़े हाल ते रहम फरमा दे, अल्लाह सानू इस जहालत तो बचा ले। जो इंज दे बिल पास होने लग पैन ना, अल्लाह की कसमिया सलाब ते छोटे जे उदो पत्थर बरसिया कर दे। सलाब कुछ भी नहीं जे, सलाब नू रोंदे हो कि साडा मुल्क बर्बाद हो गया, साडे मुल्क का तीसरा हिस्सा रुड़ गया। अल्लाह की कसम, जदों इंज दे बिल पास हो, हम जिनस प्रस्ती दा, हम जिनस प्रस्ती दा बंदा बंदे नाल निकाह कर सकदा? बीबी इंज दे बिल लियाए जा रहे ने। अल्लाह की कसम, लूत अलैहि सलातो सलाम की कौम ते पत्थर पै ने, उन्हें भी ये बिल पास किया सी हम जिनस प्रस्ती दा, उन्होंने अल्लाह ने पत्थर नाल गर्क कर दिता। ओए मुल्क पाकिस्तान दे बासियो, अगर तुसी बचे हो अज मेरे महबूबे पाक दी आमद दी वजह तो। अल्लाह इंज नहीं कहिंदे, ला कदमन अल्लाह अलल मुमिनीन, मैं नबी पाक नू भेज के तुहाडे ते एहसान कर दिता है। अल्लाह अकबर कबीरा, अगर मेरे आका ना हुंदे ते कोई ऐसा फेल नहीं जिहड़ा बाकियां कौमां च ना होए ते साडे अंदर ना होए। अल्लाह, आओ अगली गल दसो। दिल तकलीफ है, अल्लाह की कसम दिल दुखद, दिल फटद। अल्लाह असी मुल्क लिया असी ला इलाहा इल्लल्लाह दे ना तो अल्लाह तेरे इलावा इलाह कोई नहीं, ते नबी पाक तो इलावा रहनुमा कोई नहीं।
इस वास्ते ही हासिल किया सी। ते लेकिन गल की है यार बरल दुआ करो अल्लाह साढ़े मुल्क दे हाल ते रहम फरमाए। जेड़ा भी इस्लाम के खिलाफ साढ़े मुल्क दे खिलाफ साजिशा करदा अल्लाह उन्होंने तबाह बर्बाद कर दे, अल्लाह ऐसे लोगों का बेड़ा गर्क कर दे। दुआ करे जे अल्लाह जुमे के अंदर कबूलीयत दा टाइम मेरा रब कबूल कर लेंदा है। आओ मैं अपनी आखिरी गल दसा ते गल मुका दे। जदों किसी की माँ भैन नूं तलाक दिती जांदी, तलाक हो जाती जनाब, एक घर अंदर आ जाती, इस बेचारी नूं एक कमरे अंदर बंद कर दिता जांदा। की कर दे? कमरे च बंद कर देंदे। चार महीने दस दिन इद्दत किन्नी? इन्ना चिर कमरे चो बाहर नहीं जा सकती। पखाना भी करना ते कमरे च करना, खाना भी खाना ते कमरे च खाना है। ऐ जानी के जुलम ऐ मेरे नबी पाक दी आमद तो पहले अंधेरे। अज बीबियां जनाब उठ के पता नहीं 8 मार्च के केड़ा दिन आउंदा है, आके झंडे फड़ के बगैरती दे झंडे फड़ के सानू आजादी चाहिदी है। साडा जिसम साडियां मर्जियां, ओ नहीं नहीं, ना जिसम तेरा ना जान तेरी, और ना जिसम तेरा ना जान तेरी। ए तरका रब रहमान दाए, ओ दे हुक्म बगैर तू बेवस है। दे फैसला पर कुरान दाए, तेरी रू नाएब मालिक दी, तेरा ढांचा कबर तान दाए। किवें तेरा जिसम ते तेरियां मर्जियां? ए अल्लाह ने आग नबी पाक नूं पे के एहसान कर दिता। मेरी माँ भैन अल्लाह दा वास्ता ही तैनू इज्जत मिली ते इस्लाम दी वजह तो मिली है। हाजी साहब तुहानू इज्जतां मिलियां ने ते नबी पाक दी आमद तो बाद मिलियां ने। इस बीबी नूं कमरे विच बंद कर देंदे। सिहाबी बयान करदे ने जदों 4 महीने इद्दत पूरी होण तो बाद इस बीबी नूं बाहर कढ़िया जांदा। इस बेचारी जिसम ते इन्नी खारिश पै चुकी हुंदी, एदा जिसम गल चुकिया हुंदा जनाब, जनाब पिंडा खराब हो चुकिया हुंदा। इस बेचारी दे हाथ विच ऊंट दियां लेड़ना फड़ा के, मेंगड़ा फड़ा के, बकरियां दियां, इहनू एक गधे ते सवार कर दिता जांदा। अल्लाह दी कसम चौधरीओ, अल्लाह दी कसम जिहड़ी गल दसना चाहना तवज्जो करे आज जनाब। एक गधे ते बह के बेचारी नाल मेंगड़ा छट दी जांदी ते टुरी जांदी। पता लगदा कि फलां चौधरी साहब दी बेटी दी इद्दत पूरी हो गई है। की पता लगदा? ते यार मैनू दसो एक केड़ियां इज्जतां ने, केड़े एहतराम ने, इस तो बड़ियां केड़ियां जलालतां ने। अल्लाह से वास्ते फरमांदे ने कनात वालियो, लकद मन अल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बाशा फीहिम रसूलम मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिहि वयुज़क्कीहिम वयु अल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन कबलु लफी ज़लाल मुबीन। अल्लाह असी मन गया, अल्लाह असी मन गया, मालिक सारे मन गए ने, साड़ियाँ इज्जतां ने साढ़े ते तू वाकई एहसान किया है। अगर साड़ियाँ ज इज्जतां ने ते तेरे नबी दी आमद तो बाद इज्जतां ने, सारे ही मन गए। अल्लाह जी वाकई तेरे महबूब की आमद तो पहले गुमराहियां सन, अल्लाह तेरे महबूब की आमद तो पहले गुमराहियां सन, अल्लाह वाकई हुण रोशनी आई है। ते अल्लाह दा वास्ता जे मेरे महबूबे पाक दी सुन्नत नूं अपना लवो, वाकई अल्लाह ने साढ़े ते एहसान कर दिता है। ते मेरा दिल ते बड़े अजे रवायतां बड़ियां, हदीसां बड़ियां, वाकियात बड़े, लेकिन टाइम मुक गया, टाइम भाई साहब मुक गया। टाइम तो इंशाल्लाह मैं एक मिनट भी उत्ते नहीं करना, लिहाजा इंशाल्लाह अगले जुमे आमदे मुस्तफा, अगले जुमे की बयान करना है आमदे मुस्तफा, नबी पाक दी विलादत, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ते आए किस अंदाज नाल आए,
ते मेरे महबूबे पाक जो दुनिया ते ते खुशियां की हुई मेरे महबूबे पाक अल्लाह की किस्मत जो दुनिया ते आए अल्लाह ने कैसे रंग लाए अल्लाह की तौफीक नाल मालिक दे फजल नाल नबी पाक की शान विच नाता भी पढ़ांगा अल्लाह दे फजल नाल महबूबे पाक की आमद भी बयान करांगा। रबी उल अव्वल का महीना शुरू हो रहा है मेरे महबूबे पाक की आमद का दुआ करो जो सुनिया सुनाया है अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए वो मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।